भैया आप इस लकड़ी से मेरे लिए एक हथौड़ा बना दो, मैं खेलने जाऊंगी। पढ़ने लिखने का तो है नहीं, सिर्फ खेलने की बात करती हो। जाओ यहाँ से और पढ़ाई करो। ठीक है भैया। मुनी तुम टेंशन मत लो, मैं अभी तेरे लिए एक हथौड़ा बना देती हूँ। यार मैं क्या बोलूं, अगर मेरे सामने कोई भी बच्चे को डांट देते हैं मुझे अच्छा नहीं लगता है और मैं इमोशनल हो जाती हूँ, क्योंकि बच्चे मन के सच्चे होते हैं। तो उन्हें खेलने कूदने से कभी भी नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि जब वो खेलते हैं वो स्वस्थ रहते हैं। और अगर आप भी ऐसा मानते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अब हमारा हथौड़ा तैयार है, ये लो मुनी मैंने बना दिया हथौड़ा। वाओ, थैंक यू दीदी। और दोस्तों आप दीदी की वीडियो को एक लाइक कर देना।